Welcome students. Today we are going to start session number 2 of light reflection and refraction chapter number 10 of class 10 science. So pichle session mein maine kuch assignment questions diye the. So let us discuss that assignment questions first. So this for the first question was, what happens when a ray of light falls normally or perpendicularly on the surface of a plane mirror. So we have seen in the first session that agar hum log normal incident kar rahe hain to angle of elevation zero hoga, to reflection bhi equal hoga, so it will reflect in back in the same path. Okay, so this is the answer, right? A ray of light is incident on a plane mirror at an angle of 30 degree. What is the angle of reflection? So the angle of incidence is 30 degree. So the angle of reflection is also 30 degree. Why? Because according to the law of reflection of light, the angle of incident is equals to angle of reflection. Next, what type of image is formed first in a plane mirror, virtual image, and on a cinema screen, real image. Okay. Name the spherical mirror which has virtual principal focus, real principal focus. So virtual principal focus हम लोग को real principal focus actual में जहाँ पे intersect होता है principal axis में parallel incident करने से actual में जो होता है उसको real बोलते हैं. जो actual में नहीं होता है, जो होने जैसा लगता है, that is virtual. Okay. So वर्चुअल प्रिंसिपल फोकस हम लोग को कॉन्वेक्स में मिला था और रियल प्रिंसिपल फोकस हम लोग को कॉन्केव में मिला, राइट? नाउ आउट ऑफ कॉन्वेक्स मिरर एंड कॉन्केव मिरर, हुज फोकस इज सिचुएटेड बिहाइंड द मिरर? बिहाइंड द मिरर दिस मींस वर्चुअल, सो कॉन्वेक्स मिरर, राइट? सो नाउ लेट अस मूव सिक्स्थ क्वेश्चन. व्हाट इज अ स्फेरिकल मिरर? डिस्टिंग्विश बिटवीन कॉन्केव मिरर एंड स्फेरिकल कॉन्वेक्स मिरर. ठीक है, so let us see the answer. A spherical mirror is that mirror whose reflecting surface is the part of a hollow sphere of glass. The spherical mirrors are of two types, that is concave mirror and convex mirrors. So the difference is that the concave mirror is that spherical mirror in which the reflection of light takes place at concave surface, bent in surface, whereas in convex, bulging out surface mein hota reflection. Okay. And the second difference is that the concave mirror converges the parallel rays of light that falls on it, whereas in convex mirror it will be divergent. Okay, diverges the parallel rays of light that fall on it. So these are the two difference. We can write one more difference also. Concave mirror has real principal focus and convex mirror has virtual principal focus. Name the two types of spherical mirrors, convex and concave and convex. What type of mirror is represented by the back side of a shining steel spoon and the front side of a shining steel spoon? So spoon mein ek side bulging out hota hai aur ek side bend in surface hota hai. Theek hai, to back in jo side rahega jo bulging out, that will be convex mirror, and the front side that is bent in that will be a concave mirror, right? Next, what is the relation between focal length and radius of curvature of a spherical mirror, concave mirror or convex mirror? Calculate the focal length of a spherical mirror whose radius of a curvature is 25 cm. So we know that the focal length is half of the radius of curvature, so f is equals to r by 2, aur yahan pe r diya hua hai 25, so f ho jayega 25 by 2, that is 12.5 cm. Now define principal focus of a concave mirror and focal length of a concave mirror. So we know that the principal focus of a concave mirror, the principal is a point on its principal axis to which all the light rays which are parallel and close to the axis, which converges matlab ek jagah pe aake milna after reflection from the concave mirror. The focal length of a concave mirror is, the focal length of a concave mirror is the distance between its pole and the principal focus. Okay, now the ninth one, define the center of curvature, radius of curvature, pole, principal axis and aperture of a
स्फेरिकल मिरर विद द हेल्प ऑफ ए लेबल्ड डायग्राम. सो पहले हम लोग डेफिनेशन देख लेते हैं, उसके बाद लेबल डायग्राम देख लेते हैं. सो सेंटर ऑफ कर्वेचर इज द सेंटर ऑफ ए होलो स्फीयर ऑफ क्लास ऑफ ग्लास ऑफ विच द मिरर इज अ पार्ट. द सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ ए मिरर इज रिप्रेजेंटेड बाई द कैपिटल लेटर सी. रेडियस ऑफ कर्वेचर इज द रेडियस ऑफ द होलो स्फीयर ऑफ ए ग्लास ऑफ विच द मिरर इज अ पार्ट. And the pole is the center of a spherical mirror, and the principal axis is a straight line which passes through the C and P, center of curvature and pole of a spherical mirror. Next is aperture. Aperture is the portion of a mirror from which the reflection of light actually takes place, is called the aperture of the mirror. Okay, and see this figure, the labeled figure. यहाँ पे this we have already discussed in the session number one, right? C is represented by center of curvature, CP is the radius, and here M dash is the that is aperture. The length is aperture. Okay. Now we'll move towards today we are going to study about image formation of convex and concave mirror. ठीक है, दोनों mirror का image formation पढ़ेंगे, but I already told you that in the previous session that image formation के लिए चार rules, four rules are there. So out of those four rules, we have to apply any two rules. So let us discuss, let us revise those four rules. The first one, when ray parallel to the principal axis after reflection, when we incident parallel to the principal axis, then it will pass through फोकस. सो ये कॉनकेव मिरर है, पैरेलल इंसिडेंट किए, पैरेलल इंसिडेंट करने के बाद रिफ्लेक्ट होके वो फोकस से पास होके जाएगा. इट विल पास थ्रू फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन. एंड दिस इज कॉन्वेक्स मिरर, बेंट आउट बल्किंग आउट सरफेस पे जब हम लोग पैरेलल इंसिडेंट करते हैं. सो ये फोकस से नहीं जाएगा, फोकस से जाते हुए प्रतीत होगा हम लोगों को. ओके, इट अपीयर्स टू डाइवर्ज फ्रॉम द प्रिंसिपल फोकस F, but not actually, right? So that is why यहाँ पे जो concave में जो focus है वो actual में मिल रहा है हम लोग को, principal axis पे वो intersect, actual में intersect कर रहा है. So that is focus. और वहां पे actual में intersect नहीं कर रहा है, right? Intersect होने जैसा हम लोग को appear हो रहा है, वहां से आने जैसा appear हो रहा है. तो that is why that focus is virtual focus, right? Now rule number two is when we pass through principal focus after reflection, it will go parallel to the principal axis. So अभी हम लोग incident कर रहे हैं, focus incident किए, फिर reflect होके parallel जाएगा principal axis. Okay, this is concave mirror. Convex mirror में भी same वैसे ही होगा, parallel अगर हम लोग focus पे incident करेंगे, not actually but towards focus. See. टूवर्ड्स फोकस हम लोग इंसिडेंट करेंगे तो वो रिफ्लेक्ट होके पैरेलल जाएगा, राइट? नाउ रूल नंबर थ्री, व्हेन अ रे पास थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, इट विल कम बैक ऑन द सेम पाथ. एक्चुअल में सेंटर ऑफ कर्वेचर से जब भी हम लोग पास करते हैं तो वो परपेंडिकुलर इंसिडेंट होता है, इसीलिए उसी पाथ पे वापस आता है वो. ये इंसिडेंट हुआ, राइट? और उसके बाद उसी पाथ से वापस आ रहा है. नेक्स्ट दिस इज ये एक्चुअल में हम लोग इंसिडेंट कर रहे हैं टूवर्ड्स सेंटर ऑफ कर्वेचर, सी, देन इट विल पास थ्रू, इट विल रिफ्लेक्ट टूवर्ड्स द सेम इन द सेम पाथ, राइट? नाउ रूल नंबर फोर, व्हेन बी इंसिडेंट व्हेन द रे इज इंसिडेंट ऑन टू ऑन द पोल, पोल पे जब इंसिडेंट होता है जिस एंगल से, उसी एंगल से वो रिफ्लेक्ट होके वापस आता है, राइट? सेम केस फॉर कॉन्वेक्स मिरर. हियर आई इज इक्वल्स टू आर, राइट? सो दीज आर द फोर रूल्स, एंड नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ इमेजेस बाय ए कॉन्केव मिरर में. विल स्टार्ट विद, विल सी हाउ मेनी केसेस आर देयर. सो अभी मैं थोड़ा से उसके बारे में बता देता हूँ, राइट? सो हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ कहाँ पर रख सकते हैं. सबसे पहले तो यहाँ पर इन्फिनिटी, राइट? इन्फिनिटी मतलब कमिंग फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग डिस्टेंस. सेकेंड वी कैन कीप हियर,
बियॉन्ड सी, और सी पे रख सकते हैं, और नेक्स्ट सी और एफ पे रख सकते हैं, सी और एफ के बीच में रख सकते हैं, वी कैन कीप इन बिटवीन सी एंड एफ, दूसरा एफ पे रख सकते हैं. नाउ द लास्ट वन वी कैन कीप ऑब्जेक्ट इन बिटवीन एफ एंड पी. सो वी हैव सिक्स केसेस, राइट. सो एक मिनट इसको थोड़ा इरेज कर देते हैं, देन वी स्टार्ट विद द दिस वन. सो केस नंबर वन, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी. अगेन आई वॉन्ट टू फोकस ऑन दैट कि जहां पे एक्चुअल हम लोग चार रूल्स में कोई भी दो रूल्स अप्लाई करेंगे और जहां पे इंटरसेक्ट हो रहा है वहां पे इमेज फॉर्म होगा, राइट. एक्चुअल इंटरसेक्शन रियल इमेज, और इंटरसेक्शन होने जैसा लग रहा है दैट मीन्स वर्चुअल इमेज, दैट यू हैव टू कीप इन योर माइंड, राइट. सो हम लोग ये इंसिडेंट कर रहे हैं जो इन्फिनिटी मतलब बहुत दूर से आ रहा है. सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो थ्रू दिस साइड. वन मोर वी कैन, नाउ वी कैन यूज अदर प्रॉपर्टी, दैट इज इट इज फॉल ऑन ए पोल. सो पोल में हम लोग जब इंसिडेंट करते हैं तो सेम एंगल से रिफ्लेक्ट होके वापस आता है, तो ए डैश पे वो इंटरसेक्ट कर रहा है, वहां पर हम लोग को इमेज मिल गया. तो इमेज कहाँ पे मिला? फोकस, राइट. और ये एक्चुअल इंटरसेक्शन है, दोनों एक्चुअल इंटरसेक्ट हो रहा है, दैट मीन्स इट इज रियल. और ये उल्टा है, दैट मीन्स इट इज इन्वर्टेड है. और जब इंफिनिटी से ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है, दैट मीन्स ऑब्जेक्ट बहुत बड़ा है. वी विल कंसीडर्ड एज ऑब्जेक्ट इज वेरी लार्ज एंड द इमेज इज वेरी स्मॉल, सो इट इज हाईली डिमिनिश्ड, ओके, बहुत छोटा हो गया. सो वी कंक्लूड दैट द when object is at infinity from a concave mirror, the image formed is at the focus. सबसे पहले हम लोग को पोजिशन बताना है कहाँ पे मिल रहा है, सेकेंड उसका नेचर बताना है, थर्ड उसका साइज बताना है, राइट. सो प्लेस इज एट द फोकस, द नेचर इज रियल एंड इन्वर्टेड एंड द साइज इज मच स्मॉलर दैन द ऑब्जेक्ट और हाईली डिमिनिश्ड. सो दिस इज द केस नंबर वन, ओके. Now we'll move towards the case number 2. I already told that हम लोग कहाँ पे रखेंगे. Now beyond C, right? So अभी object यहाँ पर है at beyond C, right? AB is the object. यहाँ से हम लोग incident कर रहे हैं. One ray parallel, okay? Parallel जब incident करते हैं तो कहाँ से pass होता है? Reflect होके focus से. So it will pass through focus, right? So this is the one. Now the second one, you can apply any rule. You can apply for incident on pole or pass through incident. You can pass through focus also. You can pass through center of curvature also. So, ठीक है, तो उसमें से मैं एक ले रहा हूँ center of curvature. So, what will happen when we will incident through when we pass through the center of curvature? After reflection, it will come in the same path. ठीक है, उसको मैं दूसरे कलर से रिप्रेजेंट किया हूँ, रेड कलर से. सो जहां पे इंटरसेक्ट हो रहा है वहां पे इमेज मिल गया. सो ए डैश बी डैश इज द इमेज. अगेन दिस इज द एक्चुअल इंटरसेक्शन. एक्चुअल इंटरसेक्शन होने से इमेज मिल रहा है, दैट मीन्स इट इज अ रियल इमेज. और उल्टा है, दैट मीन इट इज अ इन्वर्टेड. और कहाँ पे मिल रहा है हम लोग को, वेयर द इमेज इज फॉर्म? बिटवीन सी एंड एफ. Okay, and what is the size of image with respect to object? It is smaller than the object. Chota ho gaya, right? So now we are going to give the conclusion. Sabse pehle, position between focus and center of curvature, nature real and inverted, and size is smaller than the object, that is diminished, right? So now we are going to going through the case number 3, that is when the object is kept on the center of curvature, right? The object is at C. अब यहाँ पे AB जो है वो आपका ऑब्जेक्ट है. यहाँ से फर्स्ट हम लोग पैरेलल इंसिडेंट किए, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू फोकस. अगेन वी विल पास थ्रू फोकस. व्हेन पास थ्रू फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल द रे विल गो टू थ्रू द पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. ठीक है, सो यहाँ पे वो इंटरसेक्ट हो गया ए डैश पे. सो ए डैश बी डैश इज द इमेज. नाउ एक्चुअल इंटरसेक्शन है, रियल इमेज. सो उल्टा है, सो इट इज इन्वर्टेड. कहाँ पे मिला?
सी पे मिला एंड द साइज इज ऑलमोस्ट सेम, दोनों सेम है. सो नाउ सी, फिर से मैं बता रहा हूँ कि रूल चार रूल्स में कोई दो रूल अप्लाई करना है. अब ये बुक में ऐसा दिया है करके इसी से ऐसे ही नहीं करना. चलो मैं एक और तरीके से मैं दिखा देता हूँ, द सेम थिंग आई विल शो इन इन डिफरेंट वे. सो लेट अस कंप्लीट दिस वन. द पोजिशन इज द सेंटर ऑफ कर्वेचर, द इमेज पोजिशन एंड रियल एंड इन्वर्टेड एंड सेम साइज एज द ऑब्जेक्ट. चलो मैं दूसरे वाले में दिखला देता हूँ. यहाँ पे केस फोर में हम लोग दोनों तरीके से देख लेते हैं. सो फर्स्ट द ऑब्जेक्ट इज एट सी एंड एफ, ठीक है, सी और एफ के बीच में है, दैट इज ए बी. पैरेलल इंसिडेंट किए, फोकस से होके जाएगा. अगेन वी विल इंसिडेंट इन सच ए वे दैट इट अपियर्स टू इंसिडेंट थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर, देन आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल पास थ्रू द सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है. तो ए डैश पे वो इंटरसेक्ट हो रहा है. सो ए डैश बी डैश इज द इमेज. नाउ क्योंकि ये एक्चुअल इंटरसेक्शन हुआ तो रियल इमेज है, उल्टा है, इन्वर्टेड है और ऑब्जेक्ट से बहुत बड़ा है, ऑब्जेक्ट से काफी बड़ा है, राइट. तो अभी मैंने इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर से इंसिडेंट वाला जो रूल लिया है वो रूल ना लेके कोई दूसरा रूल लेते हैं, चलो ठीक है. सो अभी हम लोग ऑब्जेक्ट का इमेज कहाँ पे मिला, बियॉन्ड द सेंटर ऑफ कर्वेचर पोजिशन एंड द इमेज इज रियल एंड इन्वर्टेड एंड इट इज लार्जर देन द ऑब्जेक्ट, दैट इज एनलार्ज और मैग्निफाइड, ठीक है. मैं इसको दूसरे तरीके से बता रहा हूँ, द सेम वन. सबसे पहले हम लोग पैरेलल इंसिडेंट किए, फोकस से आया. अभी मैं दूसरा बता रहा हूँ. चलो हम लोग इसको अभी या तो मैं तो फोकस से पास कर सकता हूँ या तो पोल, मेरे पास दो ऑप्शन और हैं. आई एम नॉट गोइंग टू टेक द सेम सेंटर ऑफ कर्वेचर, सो आई हैव टू चॉइस, आइदर आई कैन इंसिडेंट ऑन पोल और आई कैन इंसिडेंट थ्रू द फोकस. सो मैं अभी फोकस से ले लेता हूँ. सो फोकस से जब इंसिडेंट हो करेंगे हम लोग पास करेंगे, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो पैरेलल. सो देखिए सेम जगह पे हम लोग का इंटरसेक्शन हो रहा है, राइट, सेम मिल रहा है. तो दैट इज व्हाई व्हाट आई टोल्ड यू दैट कि बुक में मान लो सेंटर ऑफ कर्वेचर वाला डायग्राम दिया, तो यू शुड नॉट टेक इट ग्रांटेड दैट कि वो ऐसे ही करना है. इसको हम लोग पोल से भी अगर पोल में इंसिडेंट करेंगे तो वहीं पर मिलेगा, सेम प्लेस में, राइट. सो नाउ लेट अस मूव टुवर्ड्स केस नंबर 5. व्हेन द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट द फोकस ऑफ ए कॉनकेव मिरर, फोकस पे जब रखेंगे तो क्या होगा, देखिए फोकस पे अभी मैंने रखा है. तो सबसे पहले मैंने पैरेलल इंसिडेंट किया, पैरेलल इंसिडेंट करेंगे तो एफ से ओ के पास जाएगा, एफ से पास होगा, राइट. नेक्स्ट अब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर वाला कंसेप्ट ले रहा हूं मैं. सो व्हाट वी आर ऑब्जर्विंग द बोथ द रेज डू नॉट इंटरसेक्ट विच ईच अदर, दे विल गो अप टू इंफिनिटी, दैट मींस और दोनों हम लोग को इसी साइड में मिल रहा है, लेफ्ट साइड में मिल रहा है, राइट. तो इसलिए वो रियल है और क्योंकि नीचे साइड में जा रहा है वो, इसलिए वो इन्वर्टेड है और क्योंकि इन्फिनिटी में मिल रहा है मतलब हाईली एनलार्ज्ड. दिस इज वन वे. चलो दूसरे तरीके से करते हैं इसको. सबसे पहले ये वाला ले लिया हम लोग. द नेक्स्ट वन, नेक्स्ट आई एम गोइंग टू टेक, मेरे पास चॉइस क्या क्या है. अब एफ से तो मैं पास नहीं कर सकता क्योंकि एफ पे रखा हुआ है, तो मेरे पास पोल वाला ऑप्शन है, राइट. मेरे पास पोल वाला ऑप्शन है, तो दैट ऑल्सो यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट मैंने कहा चार में से कोई दो लेना है, तो यहाँ पे मैं एफ से मैं पास नहीं कर सकता क्योंकि एफ में ही रखा हुआ है. सो दैट मीन्स आई हैव ओनली वन चॉइस, पोल. सो पोल में मैं इंसिडेंट कर रहा हूँ. व्हाट इज द रूल, सेज दैट कि जितने एंगल से इंसिडेंट हो रहा है उतने ही एंगल से वो रिफ्लेक्ट होकर वापस जाएगा. सी बोथ रेज आर पैरेलल, दैट मीन्स इमेज इज एट इंफिनिटी, राइट. So our conclusion is that when an object is placed at the focus of a concave mirror, the image found is place, position at infinity, nature real and inverted and highly magnified or highly enlarged. So this is case number 5. So now we'll move towards case number, now see,
this is one of the most important property ऑफ कॉनकेव मिरर. हम लोग टॉर्च वगैरह यूज करते हैं. टॉर्च में क्या होता है कि पैरेलल बीम्स जो आता है वो पूरा वो फोकस पे जाके कन्वर्ज होता है. दैट इज वाई हम लोग को बहुत ज्यादा लाइट मिलता है. सो व्हेन ए लाइट बल्ब इज प्लेस्ड एट द फोकस ऑफ ए कॉनकेव मिरर, राइट, अगर हम लोग फोकस पे रखते हैं देन डाइवर्जिंग लाइट रेज ऑफ बल्ब आर कलेक्टेड बाय द कॉनकेव रिफ्लेक्टर and then reflected to produce a strong and parallel sided beam of light. So this explains the use of concave reflectors in the torches, car headlights and such lights to produce a strong beam of light which travels a considerable distance in the darkness of light. Right? So this is very important property of concave. तो हम लोग वहाँ पे कहाँ पे रखते हैं? Focus पे रखते हैं image को, object को. So this is the last case, case number 6, when the object is in between P and F, right? So इसको भी हम लोग दो तरीके से करके देखेंगे, जो बुक में दिया हुआ और जो दूसरे तरीके से. So first parallel incident किए, after parallel incident it will go through focus, right? And the next I will going to take center of curvature. अब center of curvature से हम लोग pass नहीं कर सकते, लेकिन उस तरफ से आते हुए जैसा लगना चाहिए. Right, so again it will pass through center of curvature after reflection. So ये दोनों diverge हो रहा है तो हम लोग इस तरफ extend करेंगे right side में. So it both will be intersect at A dash and the image is A dash B dash. Now this image is not formed by actual intersection, right? So that is why virtual, it is a virtual image. और एक तरीका ये कि behind the mirror मिल रहा, that is also reason for the virtual image. Okay, so position is behind the mirror. The second one is the nature, that is virtual and erect, seedha hai, and the last one is it is enlarged, right? And this is the property because of which the concave mirror can be used as a magnifying glass, right? Okay, so now we'll see in other way, dusre tarike se dekh lete hain. So this is the same, that is passed through a parallel incident ki aur focus se pass hua. Now mere paas do option, ya to focus use kar sakta hu ya to pole use kar sakta hu. So focus ke liye mere paas zyada place nahi hai kyunki focus ke liye right wo pura bent nahi hai. So that is why main pole pe incident kar raha hu. सो पोल पे जिस एंगल पे वो इंसिडेंट होगा इट विल रिफ्लेक्ट बैक विद द सेम एंगल टुवर्ड्स दिस डायरेक्शन. सो अगेन बोथ आर डाइवर्ज, ठीक है, दोनों डाइवर्ज हो गया, दोनों बोथ आर डाइवर्जेस टुवर्ड्स ईच अदर. सो अगेन विल एक्सटेंड इन द अदर डायरेक्शन, बोथ विल इंटरसेक्ट एट ए डैश. सेम जगह पे मिल रहा है, सेम इमेज मिल रहा है, ठीक है. तो इसलिए मैंने कहा कि दोनों तरीके से आप करके देख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं. सो देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल दैट कि हमको जो बुक में दिया हुआ वैसे ही करना है. सो यू कैन ऑप्ट दिस वन आल्सो. आई थिंक सेंटर ऑफ कर्वेचर वन इज गिवन इन द बुक. ओके, सो नाउ विल डिस्कस अबाउट द इमेज. इट इज फाउंड बिहाइंड द मिरर एंड वर्चुअल एंड इरेक्ट, ऑलरेडी डिस्कस, लार्जर देन द ऑब्जेक्ट और इट इज मैग्निफाइड. So use of a concave mirror as a shaving mirror when the face is placed close to the concave mirror so that the face in within its focus, the concave mirror produces a magnified, large and erect image of the face. Since a large image of the face is seen in the concave mirror, it becomes easier to make a smooth shave. Okay, and even for magnifying glass ke liye bhi use karta hai, kar sakte hai isko. So these are the 6 cases for concave mirror. So now we are going to summarize in table. So this is the table and you have to remember this table. Yahan pe ek cheez hum log main kehna cha raha hu ki in concave mirror we are getting both type of images, real bhi mil raha hai, virtual bhi mil raha hai, right? Lekin real mein what type of images, what size of images we are getting? We are getting small image also, we are getting large image also in size and same image also. ठीक है, छोटा भी मिल रहा है, बराबर भी मिल रहा है और बड़ा भी मिल रहा है. But in we are getting virtual enlarged
इमेज ओनली, राइट? वर्चुअल में केवल बड़ा इमेज मिल रहा है. दिस यू हैव टू कीप इन योर माइंड फॉर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स. ओके, साइन कन्वेंशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? सो दैट वी विल डिस्कस इन द सेशन नंबर 3. नेक्स्ट सेशन में हम लोग वही करेंगे. सो नाउ लेट अस मूव टुवर्ड द फॉर्मेशन ऑफ इमेज बाय अ कॉन्वेक्स मिरर. सो लेट अस स्टार्ट विद द व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट द इंफिनिटी. ठीक है, सो हम लोग पोल पे इंसिडेंट कर रहे हैं तो उतने ही एंगल से वो रिफ्लेक्ट होके वापस आएगा. सेकेंड, अगर हम लोग पैरेलल इंसिडेंट कर रहे हैं तो वो फिर रिफ्लेक्ट होके दूसरे डायरेक्शन में चला गया, राइट? एंड वी विल एक्सटेंड, सो बोथ विल इंटरसेक्ट एट ए डैश, राइट? सो ये मिल गया आपको इमेज. वेयर वी गॉट द इमेज? बिहाइंड द मिरर. दिस इज नॉट द एक्चुअल इंटरसेक्शन, सो इट इज वर्चुअल इमेज. और बहुत छोटा मिल रहा है. ठीक है, सो हाउ वी कैन एक्सप्लेन अबाउट द इमेज? पोजिशन, नेचर एंड साइज. सो पोजिशन बिहाइंड द मिरर, नेचर वर्चुअल एंड इरेक्ट, एंड साइज इज हाईली डिमिनिश, छोटा हो गया, राइट? ओके, नाउ द केस नंबर टू, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एनीवेयर बिटवीन पोल एंड इंफिनिटी. ठीक है, यहाँ पर ए बी जो है वो ऑब्जेक्ट है. नाउ वी आर टेकिंग इन कंसिडरेशन फर्स्ट इंसिडेंट विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, देन इट विल पास थ्रू फोकस. नो, इट अपियर्स टू बी डाइवर्स फ्रॉम द कमिंग फ्रॉम द फोकस. सो ये हो गया पहला वाला. ओके, नाउ वी हैव ऑप्शंस. वी कैन इंसिडेंट ऑन पोल और वी कैन इंसिडेंट ऑन द फोकस. अभी मैं फोकस पे इंसिडेंट कर रहा हूँ. नो सॉरी, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे इंसिडेंट कर रहा हूँ मैं. सो वॉट विल हैपन? इट विल कम बैक इन, इट विल बी रिफ्लेक्ट बैक इन द सेम पाथ. ओके, राइट, जो रेड कलर से मैंने इंडिकेट किया है. नाउ बोथ द रेज विल अपीयर्स टू बी इंटरसेक्ट एट पॉइंट ए डैश. सो ए डैश बी डैश इज द रिक्वायर्ड इमेज. अब क्योंकि बिहाइंड द मिरर है, नॉट एक्चुअल इंटरसेक्शन है, इसलिए वर्चुअल है और छोटा है ऑब्जेक्ट. ठीक है, इसको दूसरे तरीके से करते हैं हम लोग. सो पहले तो पैरेलल इंसिडेंट किए हैं. इट अपीयर्स टू बी कमिंग आउट फ्रॉम द फोकस. ओके, हो गया. नाउ वी कैन इंसिडेंट ऑन फोकस ऑल्सो, वी कैन इंसिडेंट ऑन पोल ऑल्सो. सो मैं पोल पे इंसिडेंट कर रहा हूँ, राइट? सो उतने विद द सेम एंगल इट विल बी रिफ्लेक्ट. ओके, नाउ इफ यू एक्सटेंड विल गेट द सेम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, दैट इज ए डैश, राइट? सो ए डैश बी डैश इज द रिक्वायर्ड इमेज. सो अगेन दिस, आई थिंक दिस वन इज नॉट गिवन इन द बुक, दैट सेंटर ऑफ कर्वेचर वन इज गिवन इन द बुक. सो दिस ऑल्सो यू कैन डू. सो नाउ इमेज के बारे में, अबाउट द इमेज, फर्स्ट वॉट वी हैव टू से, पोजिशन, राइट? नेक्स्ट नेचर, लास्ट साइज. सो बिहाइंड द मिरर बिटवीन पी एंड एफ, दैट इज पोल एंड फोकस. एंड सेकेंड वर्चुअल एंड इरेक्ट. एंड द थर्ड वन इज छोटा हो गया, स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट, डिमिनिश्ड, राइट? सो these are the two cases in convex mirrors. So उसको टेबल में हम लोग रिप्रेजेंट कर दिए. अब यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं? What we are observing that in convex mirror we are getting only virtual image, right? So whenever and virtual image मिल रहा है, वो भी छोटा मिल रहा है, right? But concave में भी virtual मिला था. We got concave virtual image in concave mirror also, but we got enlarged image, right? So whenever the question will come about the nature of the mirror in which you are getting enlarged virtual image, you have to say immediately that it is concave mirror. अगर question में आता है कि nature of the mirror बताइए, we are getting virtual image of small size, छोटा size, immediately you have to give the answer convex mirror. So this you have to keep in your mind. And real image यहाँ पर नहीं है, real mirror और रियल इमेज है क्वेश्चन में, दैट मीन्स इट इज कॉन्केव मिरर. सो
Now let us move toward the uses of concave mirror. The first use, concave mirrors are used as shaving mirrors to see a large image of the face. They are also used as makeup mirrors. Concave mirrors are used by dentists to see the large images of the teeth of patients. Concave mirrors are used as reflectors in torches, vehicle headlights and searchlights to get powerful beams of lights. Concave mirrors are used as a doctor's head mirror to focus light coming from a lamp onto the body parts of a patient, such as eye, ear, nose, throat, etc., to be examined by the doctor. Concave dishes, dish TV dekhiye na, dishes are used in the TV dish antennas to receive TV signals from the distant communication satellites, and they will converse towards the receptor, okay, receiver. Next, large concave mirrors are used in the field of solar energy to focus sun rays for heating solar furnaces. Okay, so these are the uses of concave mirrors. Let us start with the uses of convex mirrors. Convex mirrors are used as rear view mirrors in vehicles like cars, trucks and buses to see the traffic at the rear side, back side. Okay, क्योंकि इसमें हम लोग को छोटा सा इमेज मिलता है और बहुत ज्यादा कवर करता है, तो दैट इज व्हाई इट इज वेरी यूजफुल. बिग कॉन्वेक्स मिरर्स आर यूज्ड एज शॉप सिक्योरिटी मिरर्स आल्सो. नाउ हाउ टू डिस्टिंग्विश बिटवीन अ प्लेन मिरर, कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर विदाउट टचिंग देम, राइट? बिना टच किए कैसे आप उसको आइडेंटिफाई करोगे? सो वेरी सिंपल, आई टोल्ड यू अबाउट जस्ट नाउ दैट रिगार्डिंग द वर्चुअल इमेज. प्लेन मिरर में वर्चुअल इमेज मिलता है सेम साइज का, कॉन्केव मिरर में वर्चुअल इमेज मिलता है बड़ा, कॉन्वेक्स मिरर में वर्चुअल इमेज मिलता है छोटा, राइट? अ प्लेन मिरर विल प्रोड्यूस एन इमेज ऑफ द सेम साइज एज अवर फेस एंड वी विल लुक अवर नॉर्मल सेल्फ, बिल्कुल सेम साइज का देखेंगे. कॉन्केव मिरर विल प्रोड्यूस अ मैग्निफाइड इमेज एज अवर फेस विल लुक मच बिगर लाइक दैट ऑफ अ जायंट. हम लोग जब कॉन्केव मिरर में देखें बड़ा दिखेंगे, बहुत बड़ा दिखेंगे, वही कॉन्वेक्स मिरर में देखें तो छोटा दिखेंगे. तो अ कॉन्वेक्स मिरर विल प्रोड्यूस अ डिमिनिश्ड इमेज एंड आवर फेस विल लुक मच स्मॉलर लाइक दैट ऑफ अ स्मॉल चाइल्ड. ओके, सो दीज आर द वी कम टू द कंक्लूजन, दैट द कंक्लूजन ऑफ द सेशन नंबर 2. नाउ लेट अस स्टार्ट विद द असाइनमेंट क्वेश्चंस. ओके, so this assignment question we are going to discuss in session number 3. So altogether 10 questions are there. It's a very conceptual based questions. Okay, so now I'm going to wind up this session. Next session mein hum log karenge, we will study about sign conventions and some numerical basic tips. Numerical questions also will do. Okay, so that's all for today's session. Thank you very much.